नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है शरद चौधरी और आप सभी का स्वागत है अवेयरनेस टेप में। तो आप मेरी स्क्रीन पे देख सकते हैं Asus टफ गेमिंग A15 लैपटॉप। इसमें हम गॉड ऑफ वॉर अभी प्ले कर रहे हैं और आप सीपीयू के टेम्परेचर थोड़े देख सकते हैं 90 डिग्रीज पे, थोड़े हायर साइड पे है। ये 2020 का मॉडल है एंड इट्स बीन प्रीटी लॉन्ग 3 इयर्स। सो हमने सोचा कि इस पे थर्मल पेस्ट जो है हम चेंज करें ताकि इसके टेम्परेचर जो है थोड़े इम्प्रूव हो सके और आपको और भी ज़्यादा बेटर गेमिंग एक्सपीरियंस जो है मिल सके। साथ ही साथ हम इसकी रैम अपग्रेड करके दिखाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। राइट दोस्तों, सो यहाँ पे हमारे पास है Asus टफ A15 गेमिंग लैपटॉप, जैसा कि मैंने आपको शुरुआत में बताया था। यहाँ पे हम इसमें थर्मल पेस्ट जो अप्लाई करेंगे वो है Noctua NT-H2। दिस इज़ द थर्मल पेस्ट विच आई रिकमेंड टू ईच एंड एवरी वन ऑफ यू गाइज। बाय लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में है, तो वहाँ से जाके आप परचेज कर सकते हैं। सेकेंडली हम इसमें सैमसंग की 4 GB ऑफ DDR4 रैम 3200 मेगाहर्ट्ज़ की इंस्टॉल करेंगे। अभी इसमें करेंटली 8 GB रैम है। तो कुछ भी मुझे कहने से पहले रुक जाइए गाइज, ये स्पेयर में पड़ी थी। आई अंडरस्टैंड कि 8 और 4 GB डुअल चैनल में नहीं चलेंगी, लेकिन क्योंकि ये हमारे पास स्पेयर में रैम पड़ी थी और ये मेरे फ्रेंड का लैपटॉप है, सो ही जस्ट आस्क्ड मी कि वो क्या इस पर्टिकुलर रैम को थोड़े टाइम के लिए यूज़ कर सकता है, जब तक कि वो एक दूसरी रैम ना खरीद ले 8 GB की, ताकि वो डुअल चैनल के भी मजे ले। तो इस वीडियो में हम यही करके दिखाने वाले हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। अब यहाँ पे हम इसके स्क्रूज खोलेंगे। तो यहाँ पे हमने इनको अनस्क्रू कर लिया है। दो स्क्रू जो है बाहर नहीं आए, आई डोंट नो व्हाई, तो हम उन्हें आगे देखेंगे। अब यहाँ पे खोलने के लिए आपको कुछ इस क्लिप टाइप का यूज़ करना है। ये नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, आपके पास डेबिट कार्ड्स होंगे जिनका आप यूज़ नहीं कर रहे हैं, आप उन्हें यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पे ये जो आपको होज, यहाँ पे ये जो गैप दिख रहा है, ये वाला इसमें आप उसको डालेंगे। हाँ, एक ये देखिए, ये यहाँ पे आप देख सकते हैं। मैं इसकी मदद से इसको इसके गैप में डाल के, तो ये आसानी से ओपन हो जाता है। इसके लॉक्स जो हैं अनलॉक हो जाते हैं। तो ये यहाँ से काफ़ी हद तक अनलॉक हो चुका है। अब साइड की तरफ से भी आपको सब वही सेम प्रोसेस रिपीट करना है। जस्ट हैव टू इंसर्ट इट। यहाँ पे ये आप देख सकते हैं। ये दोबारा से बंद हो गया। थोड़ा फर्स्ट टाइम में आपको खोलने में जो है थोड़ी सी दिक्कत होगी। मुझसे क्लिप गिर गई है। लेट मी फाइंड। राइट, सो यहाँ पे आप दूसरी तरफ से भी इसे जो है यहाँ पे यहाँ से ये अभी ओपन होने में, ओके, यहाँ से भी अनलॉक्स हुए। ओके, दैट्स गुड। यहाँ से भी ये अनलॉक जो है हो गया है काफ़ी हद तक जो है। ओके, अब यहाँ से आप इसको हल्का हल्का उठाएंगे और ये
और ये देख सकते हैं आप, बैक पैनल जो है आसानी से बाहर आ चुका है। ठीक है, सो और यहाँ पे गाइज ये है पूरा खुला हुआ लैपटॉप। एंड यहाँ पे कुछ भी प्रोसीड करने से पहले जस्ट डिस्कनेक्ट द बैटरी, जस्ट टू मेक श्योर इसमें किसी भी तरह का इलेक्ट्रिकल चार्ज ना रहे। ठीक है, यहाँ तो मैंने अपने नाखूनों से इसको अचीव कर लिया है, लेकिन अगर आपके नेल्स नहीं है तो आप किसी ट्विज़र का भी मदद लेके इसको कर सकते हैं। सो ये बैटरी सक्सेसफुली डिस्कनेक्ट हो चुकी है। और यहाँ पे आई डोंट नो आपको अगर दिख रहा हो, लेट मी जूम इन अ बिट। तो यहाँ पे आप फैंस की तरफ, दोनों फैंस की तरफ देख सकते हैं कि दोनों फैंस जो हैं कितने गंदे हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हम इनको भी क्लीन करेंगे। क्लीन करने के लिए आप किसी भी ब्रश का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे जैसे कि मेरे पास ये वाला ब्रश है, इसे आप हल्का सा ऐसे ऐसे इसको इसके ऊपर रख के इसको रोटेट करेंगे। और ये देख सकते हैं आप कितनी ही डस्ट मौजूद है यहाँ पे। इसमें फिर आपको एयर भी ब्लो करनी होगी। ताकि वो हीट सिंक के थ्रू बाहर निकल सके, इसके थ्रू। और दूसरे फैन के साथ भी कुछ ऐसा ही करना होगा हमें। दूसरा फैन काफी ज्यादा प्रोटेक्टेड है। थोड़ी सी बाहर तो है। तो ये यहाँ पे मुझे लगता है कि मैंने फैंस थोड़े से क्लीन कर दिए हैं। और गाइस रैम हम बाद में इंस्टॉल करेंगे, पहले जो है थर्मल पेस्ट को जो है अप्लाई कर लेते हैं। उससे पहले आपको इन स्क्रूज को जो है खोलना होगा। So let me try and do this. Alright दोस्तों, so यहाँ पे सारे स्क्रूज को अनस्क्रू कर दिया है, आई गेस सो। ठीक है, अब देखते हैं मैं इसको उठा पाता हूँ कि नहीं। यहाँ से तो उठा है। और ये फाइनली ये जो है, ये है आपका हीट सिंक पूरा का पूरा। तो इसको अलग रख देते हैं। और यहाँ पे अगर आप देख सकते हैं, ये जो है, थोड़ा पास ला के दिखा देता हूँ आपको। ये वाला जो है आपका, ये NVIDIA की चिप है, ये GTX 1650 की चिप है। और ये आपका प्रोसेसर है AMD Ryzen 5 4600H। ठीक है, और बाकी थर्मल पेस्ट जो है यहाँ भी लगा हुआ है, इस पे भी लगा हुआ है, ये भी लगा हुआ है यहाँ पे। तो गाइज मुझे बताना कि लाइक चिप्स का तो सही है, चिप्स पे तो हमारा थर्मल पेस्ट ही अप्लाई होना चाहिए। इन जगहों पे क्या थर्मल पेस्ट से अच्छा रहेगा? कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अभी के लिए तो मैं इन पे थर्मल पेस्ट ही अप्लाई कर रहा हूँ, क्योंकि मेरे पास थर्मल पैड्स हैं नहीं। और मुझे ये भी आइडिया नहीं है कि अगर इनमें थर्मल पैड्स लगा भी दिया जाए तो जो ऊपर से बैक पैनल लगेगा वो ठीक से लग पाएगा कि नहीं। ठीक है, तो उससे पहले आपको पहले इनको क्लीन करना होगा। सो यहीं पे ये जो थर्मल पेस्ट है गाइस, इसके साथ आपको ये ड्राई और वेट वाइप्स मिल जाते हैं, जिनकी मदद से आप थर्मल पेस्ट को जो है रिमूव कर सकते हैं। सो लेट मी ओपन वन ऑफ देम।
इसमें वेट वाइप ही है। इसमें जो है हल्का सा अल्कोहल लगा होता है जिससे कि आपका जो थर्मल पेस्ट है वो आसानी से रिमूव हो जाए। आप इसको आई गेस फाड़ भी सकते हैं, फट तो नहीं रहा है, ठीक है। मैं इसको जो है इससे हटा देता हूँ। नाउ यहाँ पे गाइस आप देख सकते हैं कि मैंने काफ़ी हद तक जो है ये पेस्ट तो साफ़ कर दिया है। थोड़ा बहुत रह गया है बट वो हट नहीं रहा है क्योंकि वो कोनों कोनों में घुस गया है। नो वरीज। एंड यहाँ पे हम जो है इस पे और जो आपका पेस्ट है हीट सिंक पे वो भी साफ़ कर देते हैं। सो यहाँ पे हमारा हीट सिंक के ऊपर भी जो पेस्ट था वो सारा का सारा मैंने क्लीन कर दिया है। नाउ इट्स द टाइम टू अप्लाई दी थर्मल पेस्ट। और हाँ गाइस, आप इनके जो ये हीट सिंक है इनको भी थोड़ा साफ़ कर लीजिएगा क्योंकि इनमें भी जो है डस्ट एक्यूमुलेट हो जाती है। और इसमें थोड़ा एयर ब्लो कर दीजिएगा अपने माउथ से ही, यानी कि ये ताकि ये पूरे के पूरे क्लीन हो जाए। सो यहाँ पे ये हमारा नॉक्टुआ NTH2 थर्मल पेस्ट 10 ग्राम, और यहाँ पे एक एक बूंद आप रखने की कोशिश कीजिए। राइट दोस्तों, सो ये एक बूंद हमने लगा दी है। अब इसको फैलाना ज़रूरी है। अब यहाँ पे हम हीट सिंक को दोबारा प्लेस करते हैं। सो यहाँ पे सारे स्क्रूज लग चुके हैं, हीट सिंक प्रॉपरली इंस्टॉल हो चुकी है। अब बैक पैनल लगाने से पहले हम जो है अपनी रैम इंस्टॉल कर लेते हैं। ये है सैमसंग की 4 GB ऑफ रैम 3200 मेगाहर्ट्ज़ की। सो यहाँ पे ये छुपा हुआ है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। इसको आप ऐसे प्लेस करेंगे। जस्ट मेक श्योर यहाँ पे कोई डस्ट वगैरह ना हो, लग तो नहीं रही। एंड देयर यू गो, ये भी इंस्टॉल हो चुकी है। अब टाइम है बैक पैनल लगाने का। ओहो, बैक पैनल लगाने से पहले दोस्तों आप इसका तार लगा लीजिएगा बैटरी का, अदरवाइज़ आपको बैटरी से पावर नहीं मिलेगी। और आई थिंक ये बैटरी का कनेक्टर मैंने लगा दिया है। ये सक्सेसफुली लग चुका है। अब टाइम है बैक पैनल लगाने का। और अब यहाँ पे दोस्तों सारे स्क्रूज जो हैं प्रॉपरली लग चुके हैं। नाउ इट्स द टाइम टू स्विच इट ऑन। सो गाइज, यहाँ पे हमने लैपटॉप को स्विच ऑन कर लिया है और यहाँ पे आप मेमोरी देख सकते हैं 12 GB इंस्टॉल्ड, 3200 मेगाहर्ट्ज़ पे चल रही है, स्लॉट्स 2x2 यूज्ड। एंड जल्दी से आपको अब गेम चला के दिखा देते हैं कि हमें थर्मल पेस्ट चेंज करने की वजह से कुछ इम्प्रूवमेंट हुआ भी है कि नहीं।
और यहाँ पे गाइस काफ़ी ज़्यादा शॉकिंग रिजल्ट्स हमको देखने को मिले हैं। करंटली सीपीयू का टेम्परेचर है 77 डिग्री सेल्सियस एंड पहले जा रहा था 90 प्लस, लाइक 94 95 तक मैंने खुद देखा है एक एक आवर के गेमिंग सेशन पे। एंड यहाँ पे जीपीयू टेम्परेचर की बात करें तो यहाँ पे 67 डिग्रीज करंट में चल रहा है। अब मैं इसके लॉन्गर सेशन की बात करूं तो यहाँ पे यस अभी टेम्परेचर जो है थोड़ा राइज हो रहा है, लेकिन मैंने यहाँ पे एक एक घंटे का ये गेम खेला है, एक एक डेढ़ डेढ़ घंटे का। तो वहां पे इसका टेम्परेचर जो सीपीयू का टेम्परेचर की अगर बात करें 85 डिग्री से ज्यादा नहीं गया है, ट्रस्ट मी गाइस। और जीपीयू का टेम्परेचर 71 72 डिग्री से ज्यादा नहीं गया है। तो सीपीयू के टेम्परेचर में 10 से 15 डिग्री का इंप्रूवमेंट है और जीपीयू के टेम्परेचर में आपको 6 से 7 डिग्री का इंप्रूवमेंट है। सो रिप्लेसिंग थर्मल पेस्ट वर्क। सो दोस्तों, ये थी वो वीडियो जिसमें हमने आपको आसूस टफ गेमिंग A15 लैपटॉप का थर्मल पेस्ट जो है रिप्लेस करके दिखाया और इसकी रैम अपग्रेड करके दिखाई। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ हिट द लाइक बटन गाइस, नहीं अच्छी लगी तो डिसलाइक कर दें। ज़्यादा से ज़्यादा हमारी वीडियो को शेयर करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं ऐसे ही कूल टिप्स और ट्रिक्स लेके आता रहता हूँ। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।